ये साहब है, ये आए हुए हैं, इनका ही काम है भाई, इन्होंने पकड़ा है, इन्होंने बुलाया हमें। देखो अब हम काम शुरू करने वाले हैं। हमने निकाल लिया है मशीन, हमारी मशीन है। पहले तो ये मशीन चलाएंगे, इसे तोड़ेंगे हम। ये ग्राइंडर खैनिया तोड़ा, ये फर्श टूटेगा, टूट के ये अंदर जाएगा। ये सब फिटिंग अंदर होगी, ये सब फिटिंग अंडरग्राउंड है। ये सब टूटेगा, ये मलबा हटेगा, ये टूट के सब अंदर जाएगी।